الحمد لله الذي نورا قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العلي العظيم صلوات محمد وآل حكمت پروردگار کے عنوان سے ہم نے اس عشرہ مجالس کو شروع کیا سلسلے کی دوسری مجلس ہے عزیزان محترم کیونکہ ابھی ابھی تعارف بھی کروایا کہ یہاں یتیم خانہ بھی ہے انسانوں میں یتیم اسے کہا جاتا ہے جس کا باپ نہ ہو اور جانوروں میں یتیم اسے کہا جاتا ہے جس کی ماں نہ ہو ماں کی کفالت ماں ہی بیٹے بچے کا دفاع کرتی ہے جانوروں میں انسانوں میں باپ کا ذمہ ہوتا ہے اور سرور کائنات نے بے انتہا تاکید کی یتیم پروری کی آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے تو جتنے بال اس کے ہاتھ تلے آئیں گے اتنے گناہ معاف ہو جائیں گے اور ایک حدیث میں یہاں تک الفاظ ہیں جو شیعہ سنی دونوں کتابوں میں حدیث موجود ہے علی ظاہر صحیح بخاری میں بھی ہے جی ہاں اس وقت میرا حافظہ کام کر رہا ہے اور شیعہ معتبر کتابوں میں موجود ہے دونوں شیعہ سنی مدارک میں مسانید میں یہ حدیث موجود ہے کہ الفاظ تھوڑے سے مختلف ہیں مجمع ہے میرے ساتھ کہ سرور کائنات فرماتے ہیں انگلی کا اشارہ کر کے ایسے دو انگلیاں اٹھائیں آپ نے شہادت کی اور سبابہ اور یہ وسطی دونوں انگلیاں دکھائیں اور صحابہ کے مجمع میں ایسے ارشاد فرمایا جیسے آپ وکٹری کا نشان بناتے ہیں وی کا نشان بناتے ہیں تو سرور کائنات نے ایسے ہی یہ دو نشان بنانے کے بعد فرمایا کافل الیتیم کافر نہیں کافل کفالت کرنے والا کافل الیتیم کا ہاتھین معیہ فی الجنہ توجہ یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے یہ دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں میں اس کو ایک مقام پہ پیش کر چکا ہوں بہت سے لوگ پہنچ گئے ہیں سارا مجمع اگر توجہ کرے گا سرور کائنات فرماتے ہیں یتیم کی کفالت کرنے والا یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں ایک عام یتیم کو پالنے والا رسول خدا کے ساتھ جنت میں ایسے جائے جیسے دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں اور اگر کسی ابو طالب نے
तवज्जो फरमा रहे हैं अज़ान गिरामी। अज़ान गिरामी, बहुत से मुसलमान कहते हैं जनाबे अबू तालिब जन्नत में नहीं जाएंगे, पैगंबर फरमा रहे हैं एक आम यतीम को पालने वाला मेरे साथ जन्नत में ऐसे जाएगा जैसे दो उंगलियां साथ रहती हैं। और जिन अबू तालिब ने कायनात के सबसे अजीम यतीम मोहम्मद मुस्तफ़ा को पाला हो, ओ मुसलमानों उनसे मुतालिक क्या ख्याल है? तो जाने ग्रामी आप सलामत है जिस मोहब्बत से सुन रहे हैं। मेरा उनवान सबके जहनों में है क्योंकि बात हुई थी और मेरे मौजू से मुतालिक है, इसलिए मैंने ज़िमनन पेश कर दिया। तो अज़ाने गिरामी, मैंने जहाँ बात पहुँचाई थी, हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही, वो अल्लाह वो है जिसने मक्के वालों के दरमियान, उम्मीयों के दरमियान उन्हीं में से एक को रसूल बना के भेजा है। अब मैंने तर्जुमा किया, मक्के वालों में से हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीना, आम तौर से मुसलमानों ने तर्जुमा किया है वो अल्लाह वो है जिसने अनपढ़ों में एक अनपढ़ को रसूल बना दिया, जाहिलों में एक जाहिल को रसूल बना दिया। जाने ग्रामी, अब मैं माज़ अल्लाह, ये मेरा क्योंकि अकीदा नहीं है और मेरा अकीदा वही है जो आले मोहम्मद ने बताया है, और मैंने कल वादा किया था इसलिए मैं बात को मुकम्मल करूँगा। और किसी की यहाँ कोई दिलाज़ारी मकसूद नहीं, बल्कि हम सरवर कायनात का दिफा करने के लिए बैठे हैं, दीन का दिफा करने के लिए बैठे हैं, सारे मकतब का दिफा करेंगे। एक जुमला यहाँ पर पेश कर रहा हूँ, बहुत से हमारे मुसलमान भाई कह देते हैं कि तुम लोग शिया हज़रत अली अलैहिस्सलाम को रसूल खुदा से बढ़ा देते हो। मुसीबत यह है कि वो मौला अली को हमारी निगाहों से देखते हैं, पहुंच गए हैं, हक अदा कर रहे हैं, हक अदा कर रहे हैं। मैं मोहब्बत ममनून, मैं सोच रहा था जुमला मुकम्मल करूंगा, भाई हक अदा कर रहे हैं, रात के 11 बजे आप इस मोहब्बत से सुन रहे हैं। तो मुसीबत यह है कि वो मौला अली को हमारी निगाहों से देखते हैं, सुनने और देखने के बाद कहते हैं ये हज़रत अली को कितना ज़्यादा मानते हैं, इतना तो हम रसूल खुदा को भी नहीं मानते। उसके बाद फिर सरवर कायनात को अपनी निगाहों से देखते हैं, उनसे दरख्वास्त ये है जिन निगाहों से अली को देखो उन्हीं निगाहों से आप पहुंच गए, आप पहुंच गए। मोहब्बत ममनून। तो जाने ग्रामी, मेरी दरख्वास्त यह है कि अगर आप मौला कायनात को हमारे निगाहों से देख रहे हैं तो सरवर कायनात को भी हमारे निगाहों से देखें, जो मैं पेश कर रहा हूँ आपकी खिदमत में। तो जाने ग्रामी, सरवर कायनात कौन है? रफ्तार, मुझे कल सिर्फ कहा गया, हमने बहुत शौक़ से दुनिया भर में मजलिस सुनी, बस एक ही शिकवा आया है आपकी रफ़्तार बहुत ज़्यादा होती है। खुदा रहा, अब मैं 25 साल हो गए मजलिस से पढ़ते हुए, रफ़्तार कम नहीं होगी। ये मेरा 25वां साल है, 25वां अशरा है मुहर्रम अल हराम का, तो मुझे 25 साल हो गए, अब आप ही अपनी रफ्तार तेज़ कर लें, मेरी रफ्तार कम होने वाले नहीं है। तो जाने ग्रामी, सब मुझे पूरी दुनिया से बेइंतहा मोहब्बतों के आपके पैगाम आए, पूरे कराची से लोग कह रहे हैं कि भाई इमाम बारगाह को दोबारा आबाद के परवरदिगारा, ये हम कुछ नहीं हैं, जनाब सैयदा जिस पे करम कर दें, बीबी जिसे चाहें जो मर्जी नवाजें। तो मैं पेश कर रहा हूँ जाने ग्रामी, मेरा मौजू आज मैं मुकम्मल करूँगा क्योंकि वक्त गुजर जाता है। हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम, वो अल्लाह वो है जिसने मक्के वालों में से, तर्जुमा कर रहा हूं अब मैं दलील भी दूंगा, उम्मीयून, उम्मी की जमा है, उम्मीयून उम्मी की जमा, उम्मी 7 मानी लिखे हैं लुगत वालों ने लफ्ज उम्मी के, उम्मी माँ से मंसूब, माँ को भी कहते हैं उम्मी, मेरी माँ, उम्मी माँ से मंसूब, उम्मी अनपढ़ को भी कहते हैं। मक्के का नाम है उम्मुल कुरा, सारी जमीनों की मां, और ये मक्के वाले कहते थे, सब लोग कहते थे। कुरान से एक सूरह आले इमरान, सूरह आले इमरान
सूरह आले इमरान है, सूरह इमरान नहीं है। मैं सिर्फ इशारा करके आगे बढ़ूंगा, तफसील में नहीं जाऊंगा। जो पहुंच गए हैं वो पहुंच गए, जो नहीं पहुंचे वो नहीं पहुंचे। सूरह इमरान नहीं है। तमाम मुसलमानों ने तीसरे सूरह का नाम रखा है सूरह आले इमरान। आले इमरान, तीन इमरान मशहूर हैं। मैं बेटे या बेटी का नाम बचाऊंगा, आप पहुंच जाएंगे। मूसा ने इमरान, जनाबे मूसा के वालिद का नाम इमरान, मरियम बिनते इमरान। और तीसरे इमरान हैं हजरत अबू तालिब। तवज्जो, ये तो आप अपनी मोहब्बत में फौरन दाद दे गए हैं, दलील सुन के दाद दीजिएगा, उसके बाद कोई खामोश ना बैठे। तो तीन इमरान हैं, सारे मजमे की तवज्जो। जनाबे मूसा के मानने वाले, उनकी जो औलाद हैं वो आज यहूदी हैं। अल्लाह कुरान में कह रहा है इन्नल्लाहस्तफा, अल्लाह ने चुन लिया। इन्नल्लाहस्तफा आदम व नूहन व आला इब्राहिम व आला इमरान अलल आलमीन। अल्लाह ने चुन लिया आदम को, आले आदम को नहीं। अल्लाह ने चुना नूह को, आल को नहीं। फिर अल्लाह ने कहा लेकिन इब्राहिम को आल समेत चुना, और फिर चुना इमरान को सारी कायनात पे। व आला इमरान अलल आलमीन, इमरान की आल को आलमीन पे फौकियत दी। तो कौन से इमरान की आल को अल्लाह ने सब पे फौकियत दी, सब पे तरजीह दी? जनाबे मूसा के वालिद इमरान आल है यहूदी। जनाबे मरियम के वालिद इमरान सिर्फ एक बेटी, जिनका एक ही बेटा जो आसमान पे है, शादी नहीं की, आल नहीं है। तीसरे इमरान अबू तालिब, जिनकी आल में अली है, हसन है, हुसैन है, सज्जाद है, 12 इमाम है। ज्यादा मजमा होता तो यही मसला है, इधर वाला नारा वहां नहीं पहुंच रहा, वहां वाला यारा नहीं आ रहा। मिल के एक मर्तबा कोई आदमी नारा लगाएगा और सब मिलके जब नारे हैदरी। आपकी मोहब्बतों के लिए मजमून में वहां जहां ले जाना चाह रहा हूं, मेरा साथ मजमा कर देगा इंशाअल्लाह ताला। मेरा वादा है कि कुछ जदीद मतालिब लेके आया हूँ आपकी खिदमत में, शायद किसी और से अगर आपने सुने हो तो मुझे नहीं मालूम, मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा हूँ। तो अब अल्लाह फरमा रहा है हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीना रसूलम मिनहुम, वो अल्लाह वो है जिसने मक्के वालों में, मैंने कहा उम्मीयीन का मैंने तर्जुमा किया है या उम्मीयून का, मक्के वाले। मक्के के एक नामों में से एक नाम है उम्मुल कुरा, सारी ज़मीनों की माँ। आए ज़रा सूरह आले इमरान की आयत पेश कर दूँ, आयत नंबर 96 सूरह आले इमरान। इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदन लिल आलमीन। दोबारा वही आलमीन के लिए अल्लाह फरमा रहा है। सबसे पहला घर, अरबी में अल्लाह ने कहा बैत, खाना काबा को क्या कहा जाता है? बैतुल्लाह, अल्लाह का घर। हाथ जोड़ के कह रहा हूं, दरख्वास्त से मेरी तवज्जो कर लीजिएगा, बड़ी कोशिश और मेहनत है मुझे हकीर जैसे अदना से गुलाम की आले मोहम्मद के। मेरा आपसे वादा, अगर ये मतलब मेरा पहुंच गया तो मजमा महसूस करेगा, उसके ईमान में इजाफा हुआ। थोड़ी सी तवज्जो कर लीजिएगा। अब अल्लाह फरमा रहा है कुरान करीम में सूरह आले इमरान, बड़ी जिम्मेदारी से पेश कर रहा हूं, इन्ना अव्वल बैतिन, अल्लाह कह रहा बेशक। जब अल्लाह कहे ना शक नहीं है, उसने दुनिया बनाई है वो बता रहा है। इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता, शिया सुन्नी सारे तर्जुमे दोबारा आज देख के आया हूं, सारे तो नहीं 186 तर्जुमे नहीं देखे, लेकिन शिया सुन्नी तर्जुमे देखे हैं, सब ने तर्जुमा किया। सबसे पहला घर जो अल्लाह ने दुनिया में लोगों के लिए बनाया वो है जो मक्के में है। मुबारकन व हुदल लिल आलमीन, बरकत वाला भी है
और आलमीन के लिए हिदायत भी है, है घर, है बैत। बैत उसे कहा जाता है जहां रात गुजारी जाए। थोड़ी सी तवज्जो कर लीजिएगा, बाता यबीतो से बैत है। बड़ी जिम्मेदारी से डिक्शनरी से यह मतलब निकलता है, बाता यबीतो, अस्बहा जहां सुबह गुजारी जाए, अमसा जहां शाम गुजारी जाए, बाता यबीतो जहां रात गुजारी जाए। जहां चले आपकी जबान में कह दूं, अरबी में कहते हैं बैतूता करना, हज में जाएं मीना में बैतूता करो, रात में मीना में सो जाओ, उसे कहते हैं बैतूता करना। हाजियों से पूछ लें, जो जो हज से आया वो कहता है मीना में बैतूता करके आया हूं, रात गुजार के आया हूं। अल्लाह कह रहा है सबसे पहला घर जो अल्लाह ने दुनिया में बनाया, बैत दार नहीं, दार जहां जिसकी दीवार हो, बैत जहां रात गुजारी जाए। मेरा वादा, अगर अफराद पहुंच गए, कोई अपने आप में नहीं होगा, कोई खामोश नहीं बैठेगा, जहां रात गुजारी जाए वो कहलाता है बैत, जहां बैतूता किया जाए। कोई मुसलमान दिखा दो जो खाना काबा को कहे ये बैतुल्ला नहीं है। सारे मुसलमान कहते हैं खाना काबा है बैतुल्ला, अल्लाह का घर। क्या अल्लाह वहां रहता है? अभी नहीं, थोड़ी सी तवज्जो कर लीजिएगा, खुदा का वास्ता भाई, क्या अल्लाह वहां रहता है? नहीं। अगर अल्लाह खाना काबा के अंदर है तो फिर वो अल्लाह ही नहीं, क्योंकि अल्लाह है लामहदूद। बैत की हैं दीवारें, वो है महदूद। तो कोई ऐसा हो जो इस बैत को बैत बनाए, जिसने वहां बैतूता किया हो, जिसने वहां रात गुजारी हो, खुदा रसूल की कसम, मोहम्मद मुस्तफा की कसम, अली मुर्तजा की कसम, खाना काबा में बुत तो रखे थे, कोई इंसान वहां रात नहीं रहा, बस एक ही बीबी थी जो 13 रजब को गई, रात गुजारी, जो बच्चा लाई, नाम था अली, उसे कहते हैं वलीउल्ला। हैदर जियो जियो, सुभान अल्लाह यार। फिबला फिबला, दीवार के शक होने पा आगे ही बढ़ेगी, पीछे बहुत कैसे जो कर्रार की माँ हो, मौलूद हरम इसलिए हैदर को बनाया, वैसा ही मकी चाहिए जैसा कि मका हो, नारा हैदरी। आंख है ऐनुल्ला, जबान है लिसानुल्ला, जिसे देखो तो सोचो अगर ये ऐसा है तो इसका अल्लाह कैसा। तवज्जो फरमा, तवज्जो
मैं मोहब्बत का ममनून हूँ आपकी। तो अज़ान करामी, सबसे पहला जो घर बनाया गया ज़मीन पे वो है बैतुल्लाह, वो अल्लाह का घर है। और अल्लाह फरमा रहा है कि ये क्या है, ये है, इसीलिए कहते हैं इसे उम्मुल कुरा, मक्के को कहते हैं उम्मुल कुरा, ये है तमाम ज़मीनों की माँ। तवज्जो, एक जुमला कह के आगे बढ़ जाऊँगा। इसीलिए दरख की जड़ को कहा जाता है दरख की उम, ये है दरख की माँ या दरख की जड़। ऐजान ग्रामी, घर की बुनियाद को भी उम कहते हैं। और अगर किसी बीबी को रसूल खुदा कह दें हे या उम्मो अबी हा, कि ये अपने बाबा की माँ है, यानी ये असल है, ये जड़ है, जो इससे फिरा वो मुझसे फिरा, जिसने इसे नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया, जिसने इसे राज़ी किया उसने मुझे राज़ी किया, जिसने मुझे राज़ी किया उसने अल्लाह को राज़ी किया। अब समझ में आया, अल्लाह से कोई डायरेक्ट नहीं हो सकता। अगर रज़ी अल्लाह बनना है तो फातिमा को राज़ी कर लो। बस भाई, मकामे बर्ग यही है कि फूल राजी हो, मकामे बर्ग यही है कि फूल राजी हो, वो खुश नसीब है जिससे रसूल राजी हो। अरे जिसे जिसे भी कहो मानेंगे रजी अल्लाह, जिसे जिसे भी कहो मानेंगे रजी अल्लाह, हमारी शर्त। तवज्जो फरमा रहे हैं ऐसे जाने के राम, अजाने के नाम। मक्के की सरजमीन को कहा जाता है उम्मुल कुरा, ये तमाम की तमाम सरजमीनों की माँ, यहाँ से ज़मीन शुरू हुई, इसलिए मक्के वाले कहलाते हैं उम्मी, उम्मीयून या उम्मीयीन। तो अजाने के नामी, अब मक्के वाले सारे के सारे अनपढ़ नहीं थे, सब के सब अनपढ़, थोड़ा सा मेरे साथ देते रहिएगा। अजाने के नामी, सब के सब अनपढ़ नहीं है। हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम कुरान करीम को काफ़ी नहीं मानते। हम ये नहीं कहते कुरान काफ़ी है, क्योंकि हबीब खुदा फरमा गए इन्नी तारिकुन फीकुम सकलन व इतरती अहला बैची, मैं तुम्हारे दरमियान दो गरा कदर चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और अपनी इतरत, अपने अहले बैत। कह किससे रहे थे, सामने कौन थे, सहाबा, हबीब खुदा के सामने थे सहाबा, और आपने फरमाया तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूं दो गरा कदर चीजें। अल्लाह से सवाल किया गया, मौला ये उम्मी के माना क्या है? तो मैंने भी अर्ज किया हम कुरान को काफी नहीं मानते। हम नहीं कहते कुरान काफी है, हम कहते हैं कुरान की तज़ीम वाजिब है, कुरान जिंदा मोजज़ा है, लेकिन मोजज़े को वही समझता है जो वारिस मोजज़ा हो। साहिब मोजज़ा रसूल खुदा, वारिस मोजज़ा अहले बैत, सारी उम्मत नहीं है, हम लोग सारी उम्मत नहीं है, अहले बैत वारिस कुरान है। तो जाने गिरामी, अब इमाम से पूछा, किताब का नाम इलल शराय शेख सदूक, हयातुल कुलूब में दिल नंबर दो में मौजूद है, और बेइंतहा किताबों में बड़े बड़े जय्यद उलमा ने इस रिवायत को नकल किया। सवाल किया नवे इमाम अलैहि सलाम से, मौला ये फरमाइए कि उम्मी के माना क्या है? तो आपने सवाल किया, आपने फरमाया लोग क्या कहते हैं उम्मी के माना क्या है? मौला ने क्यों पूछा? क्योंकि मौला जानते हैं मेरी हदीस नस्लों में मुंतकिल हो जाएगी, लेकिन ये जो मेरे ज़माने में लोग उम्मी के मानी को बदल रहे हैं वो मुंतकिल नहीं होगे। तो मैं बता दूं कि हमें पता है कौन कौन से फितने जन्म ले रहे हैं, और उन फितनों के जवाब में हमने क्या जवाब दिया है। तो इमाम ने कहा लोग क्या कहते हैं उम्मी के माना क्या है? कहा मौला लोग कहते हैं अनपढ़, यानी जो बतने मादर से जैसा आया हो वैसा ही रहा हो, लिखना पढ़ना ना सीखा हो, उसे लिखना पढ़ना ना, लिखना और पढ़ना ना आता हो, दोबारा सुन लीजिएगा, लिखना और पढ़ना ना आता हो, उसे कहते हैं उम्मी। इमाम ने कहा माज अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, वो अल्लाह जो कह रहा है हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, वो अल्लाह वो है जिसने मक्के वालों में से एक रसूल बनाया है जो उन पे अल्लाह की आयतों को पढ़ता है और उन्हें तालीम देने आया है, का जो खुद ही अनपढ़ हो वो दूसरों को क्या सिखाएगा। पता नहीं लोग पहुंचे या नहीं पहुंचे।
अजान ग्रामी इमाम समझा सकते हैं कि लफ्ज़ के माना क्या है। आपने फरमाया जो खुद उम्मी हो, खुद मादल अनपढ़ हो, वो लोगों को क्या सिखाएगा, लोगों को क्या पढ़ाएगा। तो अजान ग्रामी तमाम के तमाम दुनिया के अंदर पढ़ाने वाला ऐसा होता है, सिखाने वाला ऐसा होता है, तालीम देने वाला ऐसा होता है जो दूसरों से बेहतर हो। कभी आप किसी ऐसे के पास पढ़ने जाएंगे जो आपसे भी इल्म में कम हो, लिखने पढ़ने में कम हो, जिसे खुद उर्दू ना आती हो, आप अपने बच्चे को भेजेंगे कि ये उर्दू सिखा दे, जिसे अरबी ना आती हो कहेंगे बेटा इनसे अरबी पढ़ लेना, जिसे फारसी ना आती हो, अंग्रेजी ना आती हो, रियाजी ना आता हो, कभी भेजेंगे इसे रियाजी नहीं आता जाओ जाके पढ़ लो। जो कायनात को पढ़ाने आया हो, अफजल तरीन किताब, कायनात की सारी किताबों का इल्म, सारी जबानों का इल्म अगर उसे ना हो, इमाम मोहम्मद तकी अलैहि सलाम फरमाते हैं सरवरे कायनात को सिर्फ अरबी लिखनी पढ़नी नहीं आती थी, दुनिया की हर जबान समझते भी थे, बोलते भी थे। आप तो परेशान हो गए, मैं तो अली के शियों से मुखातब हूं, अब बोल रहे हैं। अजीजान गिरामी रसूल खुदा सिर्फ इंसानों की नहीं, जानवरों परिंदों की भी जबानें समझते थे। ये हमारा अकीदा ला तवज्जो फरमा, थोड़ा सा अगर आप ज़हमत करके इधर हो जाएंगे ताकि लोगों को नजर आने लगेगा। अजाने के रामी सारे मजमे की तवज्जो मेरे साथ रहे। ये जितनी भी दुनिया के अंदर आप देखेंगे कोई पढ़ाने वाला आएगा तो कैसा होगा, उसे कहते हैं ये है मुअल्लिम, अंग्रेजी में कहते हैं टीचर, पढ़ाने वाला, मुदर्रिस, मुअल्लिम, अरबी में कहते हैं मुअल्लिम, पढ़ाने वाला, सिखाने वाला। रसूल खुदा क्या पढ़ाने आए हैं? कुरान, कायनात के तमाम उलूम। तवज्जो, हाथ जोड़ के कह रहा हूं, मजमे की तवज्जो मेरे साथ। अजाने ग्रामी मौलाए कायनात कह रहे हैं पूरी दुनिया के जितने उलूम हैं अगर निचोड़ देखना है, खुलासा देखना है, समरी देखनी है तो कुरान देख लो। जो कुछ दुनिया में है कुरान में, जो कुछ कुरान में है वो फातिहा में, जो कुछ फातिहा में है वो उसकी बिस्मिल्ला में, जो कुछ बिस्मिल्ला में है वो उसकी बा में, जो कुछ बाए बिस्मिल्लाह में है वो उसके नुक्ते में। फिर मौला सर उठा के कहते हैं वह अना नुक्ता तिल्लती तहतलबा, वो जो बे के नीचे नुक्ता है वो मैं अली हूं। दुनिया से रसूल को ना समझना, अली से समझो। जिसका नायब ऐसा हो सोचो नबी कैसे। मैंने कहा था ना, मैंने अर्ज की थी कि क़िबला ये जहां जहां पे भी आप जाएंगे आले मोहम्मद से रसूल खुदा को समझें, आले मोहम्मद से कुरान को समझें। रज़ाने गिरामी सरवरे कायनात तमाम दुनिया के उलूम को जानते थे, तमाम के तमाम जो दुनिया को सिखाने आए वो सब चीज़ों को जानता है। जहाँ पे इमाम ऐसे हों कैसे मुमकिन है कि रसूल खुदा अनपढ़ हों? एक जुमले को पेश कर रहा हूँ आपकी खिदमत में। सरवरे कायनात एक मकाम से गुजर रहे हैं, रावी कौन है? मौलाए कायनात रावी हैं हज़रत अमीरुल मोमिनीन। ममनून हूँ आपकी मोहब्बतों का, आप सलामत रहें, मौला आपको सलामत रखें। मैं जानता हूँ रात का पहर है, हब्स है, दिन में बारिश हुई है, आप इस तपिश में क्यों बैठे हैं? आले मोहम्मद की विला में उनकी मोहब्बत में बैठे हैं। मैं जानता हूं लोग फैमिलियों के साथ आए हैं, ममनून हूँ आपकी मोहब्बतों का, आप सलामत रहें। अजाने गिरामी हमने रसूल खुदा को समझना है अहले बैत से।
मैंने कहा मौला कायनात खुद रावी हैं, ये खास तौर से आपकी नज़र कर रहा हूँ, आज की मजलिस शायद इसी पे तमाम कर दूंगा। अज़ान गिरामी, मौला कायनात कहते हैं सरवर कायनात गुजर रहे एक मकाम पे, एक हिरनी, उसी मकाम पे एक मर्तबा एक आदमी एक शिकारी उसके गले में रस्सी बांध के एक काफिर एक यहूदी घसीटता हुआ ले जा रहा है। हिरनी रुक जाती है और मौला कहते हैं कि एक मर्तबा वो काफिर जो था वो दौड़ता हुआ गया, धकेलना शुरू किया, रस्सी को उसने ढील दी कि मैं किस तरह से हिरनी हिल नहीं रही। का एक मर्तबा उस काफिर ने देखा कि उस हिरनी ने रसूल खुदा को फसीह बलीग अरबी जबान में सलाम किया। जैसे ही उस हिरनी ने कहा, कोई बात नहीं दरवाज़ा है कुछ नहीं, एक मर्तबा हिरनी ने कहा अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। वो काफिर परेशान एक मर्तबा रसूल खुदा को देखने लगा। रसूल खुदा ने कहा रुक जाओ, अभी बात मत करना, मुझे ज़रा इस हिरनी की बात सुनने दो। पता नहीं लोग हैं या नहीं है, सरवर कायनात फरमाते हैं मुझे हिरनी की बात सुनने दो। आप करीब हुए, हिरनी ने कुछ आपकी खिदमत में अर्ज़ किया, आपने सुना और एक मर्तबा कहा ओ शिकारी मैं इस हिरनी की ज़मानत देता हूँ, मैं ज़मानत देता हूँ, मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल ज़मानत देता हूँ ये हिरनी वापस आएगी। इसने अभी अभी मुझसे दरख्वास्त की है या रसूल अल्लाह, इस शिकारी से कहें मेरे दो बच्चे हैं इस पहाड़ के पीछे, मैं आखिरी मर्तबा बच्चों को दूध पिला दूँ, मैं वापस आ जाऊँगी। हबीब खुदा ने कहा मैं ज़मानत दे रहा हूँ ये वापस आएगी। उस काफिर ने कहा मुझे यकीन है वापस आएगी, लेकिन क्यों, इसे इसके खुदा ने ज़बान क्यों दी? ये आपको अरबी में सलाम कर रही है, ये ज़मानत मांग रही है आपसे और आप ज़मानत दे रहे हैं और मुझे यकीन है जब आप ज़मानत दे रहे हैं वापस आएगी। मैं नहीं जानता आपका आप कौन है, आपका चेहरा और इस जानवर का आपको अरबी में सलाम करना बता रहा है, ये वापस आएगी। क्यों, आप कौन है? कहा तूने सुना है कोई अल्लाह है? कहा हाँ, जनाब मूसा बता के गए थे। कहा उस खुदा का मैं रसूल हूँ, मैं ज़मानत दे रहा हूँ। एक मर्तबा उस यहूदी ने कहा मैं आप पे ईमान लाता हूं और आपकी वजह से इस हिरनी को आजाद करता हूं। यहूदी और ईसाई भी मोहम्मद के इल्म और हिकमत की वजह से मुसलमान हुए थे, तो कम से कम मुसलमानों को नहीं कहना चाहिए वो लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। मैं जाने के रामी में अगर मेरी बात पहुंच गई हो तो एक रोक के जुमला पेश कर है टाइम। पांच से दस मिनट तफसील से मसाला पढ़ूंगा, जिस मोहब्बत से देख रहे हैं सुन लीजिएगा। अज़ाने गिरामी, सरवरे कायनात, इस्लाम से पहले आपने सात साल बकरियां भी चराई और आप तिजारत करते थे खुद, सिर्फ जनाबे खदीजा का माल तिजारत नहीं लेके गए, खुद भी ताजिर थे, तिजारत करते थे। आपके चचा हजरत अबू तालिब भी बहुत बड़े ताजिर थे। सरवरे कायनात ने मदीने में जब हुकूमत तश्कील दी तो कहा तमाम मुसलमान जो तिजारत करते हैं, जो कारोबार करते हैं, जो बिजनेस करते हैं, उन्हें मेरी तरफ से तीन शराइत हैं। पहली शर्त, लिखना पढ़ना जरूर सीखें, कुछ लोग तो पहुंच गए हैं। दूसरी शर्त, हराम और हलाल जरूर सीखें। तीसरी शर्त, वाजिब अपनी जिम्मेदारियां वाजिबात जरूर सीखें। अगर खुम्स ज़कात वाजिब हो तो दें, कौन सी तिजारत हलाल कौन सी हराम, कहाँ सूद कहाँ नहीं, सीखें और लिखना पढ़ना ज़रूर सीखें। सारे मुसलमान कहने लगे अब हम बुढ़ापे में लिखना पढ़ना भी सीखें, हलाल और हराम भी सीखें, वाजिब भी सीखें, ये सारे अहकाम सीखें, शरीयत सीखें। पैगंबर ने कहा जो भी मुझे मानता है वो सीखेगा। बूढ़े बूढ़े मुसलमान लिखना पढ़ना सीखने लगे, बहुत से लोग पहुँच गए हैं, बूढ़े बूढ़े अफराद मकतूबन इंदहुम फित्तौरात वल इंजील يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين يتبعون كون سي نور الذي انزل معه كون آیت تھوڑی طویل ہے ترجمہ کر کے ختم کر دوں گا اگر بات پہنچ گئی آج کی مجلس میری ہو گئی قرآن سے دلیل پیش کر رہا ہوں سارے مجمع کی توجہ رہے مجھے بہت سے کل میرے بھائیوں نے آ کے کہا میں شیعہ نہیں ہوں लेकिन मुसलसल कितने बरसों से आपके मजलिस सुनने आ रहा हूँ, मैं बहुत गौर से एक एक बात आपका हवाला लिखता हूँ, जाके दोबारा क्रॉस रेफरेंस करता हूँ। आपने जितनी आयात का हवाला दिया होता है वो भी देखता हूँ, अहादीस का भी,
और मेरे तमाम भाई हज़ारों की तादाद में जो मैंने मुसलमान किए या अहले बैत के मानने वाले बनाशिया बनाए हैं, ये हमारा ये अहले बैत जिससे चाहें काम ले लें, हवाला कुरान से दे रहा हूँ मेरे नौजवान भाइयों बच्चों के लिए ख़ास तौर से, सब गौर से सुन लीजिए, आयत है कुरान की सूरह आराफ आयत नंबर 156, अल्लज़ीना यत्तबिउना रसूलन नबियल उम्मीयल लज़ी यत्तब, यानी कहाँ अल्लाह कह रहा है वो लोग जो इत्तबा करते हैं रसूल का, नबी का, उम्मी का, चीज़ों को हलाल करता है न जिस चीज़ों को हराम करता है, वह यदा अनहुम इसरम वलगलालती कानत अलहिम, जो उनकी मुश्किलात हैं उन्हें दूर करता है, जो गले में जंजीरें थी उन्हें उतारता है, ये जो गुलामी की जंजीरें थी मेरा रसूल उतारता है, ये तारीफें हैं, जो जिससे मोहब्बत करता है उसकी तारीफ करता है। सारे मजमे की तवज्जो, हाथ जोड़ के कुछ लोग मेरे भाई पहुंच गए, अल्लाह कहता है जिसे मैंने भेजा है वो रसूल है, नबी है, उम्मी है, उसका नाम तौरात में भी इंजील में भी, वो पाक चीजों को हलाल करता है न जिस चीजों को हराम करता है, अमर बिल मारूफ नहीं न मुनकर करता है। तवज्जो सारे मजमे की तवज्जो, रसूल है, नबी है, उम्मी है, उम्मी के माना अगर अनपढ़ हो तो अल्लाह कहेगा रसूल है, नबी है, तौरात में नाम है, जबूर में नाम, इंजील में नाम, पाक चीजों को हलाल, सब कुछ है, लेकिन अनपढ़ है, पता नहीं मजमा है या नहीं है। अजीजाने की राम, तवज्जो फरमाई जाने की राह में, मैं जानता हूँ कि खुश तरीन बहस को मैंने कोशिश की है आपकी खिदमत में पेश करूँ, और आपने जिस मोहब्बत से मेरे टूटे फूटे अल्फाज कबूल फरमा लिए। अल्लाह सुबहाना व ताला अपने हबीब के कमालात को, 10 कमालात इस आयत में अल्लाह ने बयान किए, उनमें से एक कमाल बयान किया उम्मी है। अनपढ़ होना कमाल नहीं है, नक्स है या नहीं है? ऐजान गिरामी, रसूल खुदा में नक्स नहीं है, इसकी वजाहत कर दूं या मसाइब पे आ जाऊं, बयान करूं इसे? एक वादा है मेरा आपसे कि अगर ये बात दिल को लगे तो घर जाके भी इस पे सोचिएगा। रसूल खुदा की हदीस क्या है? इन्ना, यानी अल्लाह सुबहान तआला ने क्या किया सबसे पहले? अव्वलो मा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने जो खल्क किया, वो उलूम में अलग अलग नाम है और सबका नतीजा एक मोहम्मद। रसूल खुदा फरमाते हैं अल्लाह ने सबसे पहले मुझ मोहम्मद का नूर खल्क किया। अगर पहली मखलूक में कमी हो तो वो उसकी नहीं होती, खालिक की होती है, कि इसने पहली चीज बनाई वो भी नाकिस। पहली मखलूक में नक्स नहीं होगा क्योंकि वो उसका नहीं होगा, वो खालिक का होगा, इसलिए रसूल खुदा में कोई नक्स नहीं हो सकता। तवज्जो सारे मजमे की तवज्जो, पहली मखलूक रसूल, कुछ लोग पहुंच गए, पहली मखलूक रसूल खुदा जिनमें नक्स नहीं होना चाहिए क्योंकि अल्लाह ने सबसे पहले इन्हें बनाया, पहुंच गए। अल्लाह के हबीब ने फरमाया जब अल्लाह ने मुझे खल्क किया, मुझ मोहम्मद के नूर को खल्क किया तो दो टुकड़ों में तकसीम कर दिया, एक को मकाम महमूद पे रखा, नाम मोहम्मद रखा, दूसरे को मकाम आला पे, नाम अली रखा। हम अल्लाह के रसूल के अंदर नक्श नहीं मानते, अल्लाह के वली में नक्श नहीं मानते, जो नाकिस हो उसे इमाम नहीं। तवज्जो फरमा रहे हैं जाने, बस भाई बस, अब और गुंजाइश नहीं है। हज़रत गिरामी, क़िबला की सेहत सलामती और तंदुरुस्ती के लिए, सेहत कामला और आजला के लिए एक मरतबा बुलंद तरीन दुरूद पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तवज्जो फरमाइए जाने गिरामी, ये कभी भी अल्लाह में कोई नक्स नहीं है, वो नकायस से पाक है। जब भी कहते हैं ना सुबहानअल्लाह यानी नकायस से पाक, तवज्जो
सुभान अल्लाह क्या है, बड़ी जिम्मेदारी से पेश कर रहा हूँ, किसी से जाके पूछ लीजिए। जैसे कहते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के लिए सारी तारीफ है। सुभान अल्लाह यानी मुनज़्ज़ह है वो ज़ात, पाक है वो ज़ात, किस से, नकायस से। अल्लाह नकायस से पाक, जो नक्स से पाक हो वो अल्लाह, जो अंबिया का वो सरदार बनाएगा वो नकायस से पाक होगा, जो वलियों का सरदार बनाएगा वो नकायस से पाक होगा। हाथ जोड़ के मुझे माफ कर दीजिएगा, किसी को बुरा लगे तो पहले माफी मांग रहा हूं, किसी की दिल आजारी नहीं चाहता, जानता हूं चारों तरफ आवाजें जा रही हैं। अभी ये जो ज़िलहिज का महीना गुजरा, 10 तारीख को ईद उल अज़हा आती है, उसमें सारे के सारे मुसलमान कुर्बानी देते हैं, हमारे यहां तो नाकिस जानवर को कुर्बान भी नहीं कर सकते। जहां कुर्बानी नाकिस की ना हो वहां इमाम नाकिस कैसे है? तवज्जो फरमाइए, जाने के नाम है। हमारे यहां कभी भी किसी नाकिस को इमाम नहीं माना जाता, जो सारे कमालात का मालिक होगा वो इमाम होगा। मेरी बातें पहुंच गई हैं जाने के? मैं ममनून हूं कि मेरे इशारों पे आप बातों को इदराक कर रहे हैं, दर कर रहे हैं। जो तमाम कमालात का मालिक हो वो इमाम होगा, तमाम, सिर्फ इल्म में नहीं, सिर्फ इल्म में नहीं, इल्म में बाकमाल, शुजाअत में बाकमाल, इतने बाकमाल कि हर दुश्मन कहे अली से बड़ा शेर नहीं देखा। मरहूम आगा लंगरूदी का एक जुमला पेश करके मैं मसाइब पे आ रहा हूँ। मरहूम ने फरमाया, मैं उनका तर्जुमा कर रहा था जब बरतानिया में 20 साल पहले उन्होंने दौरा किया, तो कहने लगे मुर्रा बिन कैस, बहुत बड़ा अरब पहलवान था, जंगजू था, फौजी था, यानी सिपहसालार था अपनी फौज का। उस ज़माने में तलवारों से जंग होती थी। तो उस आया और आने के बाद उसने नजफ में कहा, मुझे अली की कब्र पे जाना है। मुर्रा बिन कैस आया, कहीं उसने गुस्ताखी कर दी ज़री पे, तो सारे उलमा देख रहे थे कि क्या होता है। आया ज़री पे खड़ा होकर कहने लगा, कहा या अली, आप बहुत बहादुर थे लेकिन मैं बहुत ताकतवर हूँ, अगर मेरे ज़माने में होते तो हम लड़ के मुकाबला कर लेते, ज़्यादा ताकतवर कौन है। तो मरहूम आगा लंगरूदी कहते हैं, बस उसका ये कहना था, ज़रीह मुक़द्दस से दो उंगलियाँ बाहर आईं। कुछ लोग पहुँच गए हैं कि ज़रीह मुक़द्दस से दो उंगलियाँ बाहर आईं। एक मरतबा उसके गले पर रखी मौला ने, जब हाथ हटाया तो ज़मीन पर लाश पड़ी थी। अली को आज भी कोई आके चैलेंज ना दे, कह गया हूं, जो अली के मुकाबले में आता है मुंह के बल गिरता है। अज़ाने गिरामी, मौला अमीर के शागिर्दों में एक नाम है आपके दामाद और भतीजे हजरत मुस्लिम इब्ने अकील का, बहुत शुजा थे, बहुत दलेर, बहुत ताकतवर। और यहां तक रिवायात में है कि जब कूफे में उन्हें धोखा दे के उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद और उसके फौजियों ने जंग शुरू की, वो अकेले थे, कभी कोई परदेश में अकेला ना हो जाए, तो अकेले थे। कूफे की गलियां तंग थीं, सब देखते रहेंगे मेरे साथ, और जो सर झुका के बैठे हैं वो जरा कुछ देर के लिए आंखें बंद करके कूफे चलेंगे। तो जनाबे मुस्लिम इब्ने अकील अगर कोई करीब आ जाता था ना, तो उलमा कहते हैं वो गिरेबान में हाथ डाल के, जनाबे मुस्लिम गिरेबान में हाथ डाल के उसे दीवार पे दे मारते थे, इतने ताकतवर थे। पूरे कूफे में एक मर्तबा यलगार होने लगी कि कोई अली का परवरदा आया है, किसी को अली ने पाला है, वो मुस्लिम लड़ रहे हैं।
जब जनाब मुस्लिम पूरा दिन लड़ते रहे ना, तो जोहर के बाद एक मरतबा एक आदमी ने जो जंग को लड़ रहा था उसने कहा, उबैदुल्लाह दोबारा फ़ौज भेज। उसने कहा एक आदमी को गिरफ्तार करने के लिए तीसरी मरतबा तुमने फ़ौज मंगवाई है, ये आदमी है या कौन है? उसने एक मरतबा जवाब दिया, कहा कूफे का कोई बकाल नहीं है, ये हाशमी है जिसे अली ने पाला है, ये अबू तालिब का पोता है, अली का भतीजा है, अली का दामाद है, इसे आसानी से गिरफ़्तार नहीं कर सकते। तो उबैदुल्लाह ने नए सिपाहियों से कहा कि देखो धोखे से गिरफ़्तार कर लो। वो आए, उन्होंने ज़मीन में गड़ा खोदा, और क्योंकि जनाब मुस्लिम अकेले लड़ रहे थे, बाज़ात फ़ौज के पीछे आते थे उन्हें हमला करने के लिए, तो उन्होंने ज़मीन पर कुछ घास रखी, कुछ लकड़ियाँ, जनाब मुस्लिम उसमें गिर गए। जब गड़े में गिरे ना, तो एक फ़ौजी ने उनसे कहा, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के सिपाही ने कहा, ए मुस्लिम अपनी तलवार हमें दे दीजिए, हम आपको अमान दे रहे हैं। हज़रत मुस्लिम ने अकील अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम अल्लाह की कसम खा के कहो कि तुम अमान दे रहे हो। उस आदमी ने कसम खा ली, कहा अल्लाह की कसम हम तुम्हें अमान देते हैं, तलवार दे दो। जनाब मुस्लिम ने जैसी तलवार फेंकी, उन सब ने गले में रस्सियाँ डाल दी। जैसे ही गले में रस्सियाँ डाली ना, जनाब मुस्लिम ने फरमाया, हाज़ा अव्वलुल ग़द्र, ये पहला धोखा है, तुमने अल्लाह की कसम खा के मुझे धोखा दिया है, इसका मतलब है तुम अल्लाह ही को नहीं मानते, हुसैन को क्या मानोगे? मेरा आपसे वादा, मैं पूरी शहादत पढ़ूंगा, और मैं कसम खा के कहता हूँ कि अगर आपने जनाब मुस्लिम की शहादत को समझा, कोई ऐसी आँख नहीं होगी जिसमें आंसू ना हो। मैंने इब्तदा के सारा वाक़या छोड़ दिया, मैं नहीं पढ़ रहा। जब जनाब मुस्लिम को गिरफ़्तार करके गले में रस्सियाँ, हाथों में रस्सियाँ डाल के ले जाने लगे ना, तो जैसे ही जनाब मुस्लिम दारुल इमारा गवर्नर हाउस पहुँचे उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के, तो बाहर एक मौला अली का शिया खड़ा था, उसने जनाब मुस्लिम को देखा, पहचान लिया, आगे बढ़ा, सवाल किया, कहा अंता मुस्लिम, क्या आप मुस्लिम ने अकील हैं? जनाब मुस्लिम ने फरमाया, हाँ मैं अकील का बेटा मुस्लिम हूँ। कहा ये क्या हालत बना रखी है, ये आपके चेहरे पे ज़ख्मों के निशान, हाथों में रस्सियाँ, पूरे जिस्म पे मट्टी। कहा मुझे धोखा देके गिरफ़्तार कर लिया गया है। कहा मैं कोई काम आ सकता हूँ? कहा अगर हो सके तो पानी पिला दो, मैं सुबह से जंग कर रहा हूँ, ना मैंने खाना खाया है ना पानी पिया है। एक मरतबा वो दौड़ता हुआ गया, एक कूजे में पानी ले आया, जैसे ही उसने पानी दिया ना जनाब मुस्लिम को, जनाब मुस्लिम ने रस्सियाँ बंधे हाथ एक मरतबा कूजा हाथ में लिया, जैसे ही लबों के करीब लाए, लब कटे हुए थे, लबों से खून बहने लगा, कूजा खून से भर गया। जनाब मुस्लिम ने कहा ये खून आलूद हो गया है, मुझे ताज़ा पानी दे दो। वो आदमी दोबारा पानी लाया, जैसे ही जनाब मुस्लिम ने अपने हाथों से कूजा लबों की तरफ करीब किया, दोबारा आपके लबों से खून बहने लगा। आपने एक मरतबा उसे पानी वापस किया, कहा लगता है खुदा यही चाहता है मैं उसकी बारगाह में प्यासा जाऊं, इसीलिए पहले शहीद करबला माने जाते हैं ना, ये भी प्यासे गए हैं भाई, साथ साथ चलते रहिएगा। तो जनाब मुस्लिम जैसे ही दारुल इमारा के इमारत में दाखिल हुए, अंदर आए, एक मरतबा एक आदमी ने आवाज़ दी, कहा मुस्लिम अपने अमीर को सलाम करो, तुमने उबैदुल्लाह को सलाम नहीं किया। जनाब मुस्लिम ने एक मरतबा उस कहने वाले से कहा कि माँ अमीरी सिवल हुसैन, मेरा कोई इमाम नहीं सिवाय हुसैन के, मैं उबैदुल्लाह को नहीं मानता, मैं इसको सलाम नहीं करूँगा, ये दुश्मन हुसैन है। एक मरतबा उबैदुल्लाह ने कहा मुस्लिम मैं तुम्हें सज़ा दे रहा हूँ कि तुमने मेरे खिलाफ़ लोगों को वरगलाया है, तुम्हें सज़ाए मौत दी जाती है। तो आपने कहा कि मैंने एक आदमी से कुछ पैसे लिए थे, मेरी ज़रा बेच के मेरे पैसे वापस कर देना, कर्ज़ा वापस कर देना। और कहा कि इसे जनाब मुस्लिम के मुताल्लिक उबैदुल्लाह ने कहा दारुल इमारा की छत पे ले जाओ और इनका सर कलम कर दो और इनके लाशे को कूफे की गलियों में फिराओ। मेरी तरफ़ ज़रूर देखिएगा आप। जैसे ही उबैदुल्लाह ने ये जुमले कहे ना, तो जब जनाब मुस्लिम को बांध के ले जा रहे थे ना, तो जनाब मुस्लिम के आंसू बहने लगे। एक आदमी ने कहा मुस्लिम पूरा कूफा गवाही दे रहा है तुमसे बहादुर कोई नहीं है, मुस्लिम आप रो क्यों रहे हैं? तो जनाब मुस्लिम ने कहा रो मैं इसलिए रहा हूँ, मैंने अपने मौला को ख़त लिख दिया है, मौला कूफे चले आइए,
मेरे मौला कूफे आ रहे हैं, मैं इसलिए रो रहा हूं। अजरकुमल अल्लाह। जैसे ही उस आदमी ने यह सुना, जानते हैं उसने क्या कहा, कब मुस्लिम आपको इस बात पे क्यों रोना आ रहा है, आपके मौला आपसे ज्यादा बहादुर हैं, आपके मौला के साथ अब्बास हैं, आपके मौला के साथ अली अकबर हैं, आप रो क्यों रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रहा। कहा रो इस बात पे रहो मेरे मौला के साथ उनकी बहनें भी हैं, ये कूफा इस लायक नहीं कि अली की बेटियां आए, मैंने देख लिया अली की बेटियां अगर कूफे में आई। अजरकुमल अल्लाह। भाई मैंने भी मसाइल मुकम्मल नहीं किए हैं, मुझे 5 से 10 मिनट चाहिए, 5 मिनट की जहमत दूंगा, 10 मिनट ज्यादा से ज्यादा चलिएगा। अजीजाने ग्रामी अगर देख सके मेरी तरफ देखिएगा, जनाबे मुस्लिम को दारुल इमारा की छत पे ले गए, मेरी तरफ देखिएगा, जनाबे मुस्लिम के दोनों हाथ बांधे गए पुश्त पे, घुटनों पे रखा, जल्लाद ने खंजर खींचा, कब मुस्लिम सर आगे कीजिए, एक मरतबा उसने खंजर उठाया गर्दन पे चलाने के लिए, वहां जनाबे अब्बास ने पूछा मौला क्या बात है, आपका चेहरा इतना मुस्तरिब क्यों है, मौला क्यों इतने गमगीन हैं। बड़े बड़े उलमा फरमाते हैं, मेरी तरफ देखिएगा, मौला हुसैन ने कहा अब्बास मेरी दो उंगलियों के दरमियान देखो, जनाबे अब्बास ने देखा का मौला ये कोई बड़ा ही मजलूम आदमी है, घुटने जमीन पे हैं, हाथ बंधे हैं। मौला ने फरमाया अब्बास और गौर से देखो, दारुल इमारा की छत पे जनाबे मुस्लिम थे, एक मर्तबा जनाबे अब्बास ने देख के कहा का मौला इस मर्द की मां जमीन पे खड़ी है, बुरके का दामन फैला रखा, मौला ने एक मर्तबा कहा अब्बास और गौर से देखो, जनाबे अब्बास ने गौर से देखा, एक मर्तबा तड़प के तलवार खींची, कहा मौला ये मेरा भाई मुस्लिम है, मौला मुझे मौजजे से कूफे पहुंचा दीजिए, मेरा भाई अकेला, तलवार चली सर कलम हुआ, नहीं मेरा भाई मेरा बच्चा 2 मिनट मैं नहीं पढ़ूंगा मसाइब, अभी मसाइब खत्म नहीं हुआ, आप तो बर्दाश्त ही नहीं कर रहे हैं, सुनेंगे एक मर्तबा, भाई कौन बताए जनाबे अब्बास को, ए गाजी अब्बास ये जनाबे मुस्लिम की वालिदा नहीं है, ये जनाबे सैयदा। अजरकुमल अल्लाह सुनिएगा, हाथ जोड़ के दरखास्त है मुझे मसाइब मुकम्मल कर लेने दें। जनाबे मुस्लिम के लाशे को दारुल इमारा से ज़मीन पे फेंका गया, कूफे में फिराया जा रहा था, जनाबे सैयदुश्शहदा ने कहा अब्बास खैमे यहीं नस्ब कर दो, आज रात मैं सफ़र नहीं करूँगा। जैसे ही खैमे नस्ब किए गए ना, जनाबे अब्बास को आवाज़ दी मौला हुसैन ने कहा अब्बास ज़रा मेरी बहन ज़ैनब को बुला दो। मौला अब्बास गए का बीबी आपको मौला ने बुलाया है। जनाबे जैनब आई, आके देखा मौला हुसैन की आंखों में आंसू हैं, चेहरा गमगीन है, भैया क्या बात है, कहा जैनब कूफे से बुरी खबर आई है, जैनब जरा रुकैया को बुला दो। जनाबे जैनब समझ गई, आई कहा रुकैया भैया ने बुलाया। जनाबे रुकैया ने अपनी बेटी को आवाज दी, आतिका मामू ने बुलाया। जनाबे आतिका का हाथ पकड़ा, मौला हुसैन की बारगाह में आई। जनाबे अपनी बहन जनाबे रुकैया को आता देखा, मौला हुसैन मसनद से खड़े होगा, मेरी तरफ देखिएगा, मौला हुसैन आगे बढ़े, जनाबे आतिका के सर पे हाथ रखा, जैसे ही हाथ रखा ना, जनाबे आतिका हाशमी बच्ची थी, हाथ का रखना था, बीबी ने फौरन मामू को देखा, कहा मामू जान मेरे बाबा खैरियत से हैं, मामू जान आपने ऐसे हाथ रखा है जैसे यतीमों के सर पे हाथ रखा जाता। मौला हुसैन के आंसू बहने लगे,
आपने रो के फरमाया बेटी अपने आप को यतीम ना समझना, अभी मामू जिंदा है। मैं हाथ जोड़ के दरखास्त कर रहा हूं, आखिरी जुमले सुन लीजिए, अब आप मुझे पढ़ने नहीं दे रहे जैसे आप बेताबी कर रहे हैं। एक मर्तबा मौला ने हाथ रखा, कहा बेटी अपने आप को यतीम ना समझना, मामू जिंदा। मौला ने आवाज दी, जैनब मेरी संदूकची ला दीजिए। जनाबे जैनब संदूकची लाई, मौला ने दो बालियां निकाली, जनाबे आतेगा के कानों में पहनाई। कहा बेटी कल ईद है, बालियां पहना रहा हूं, अपने आप को यतीम ना समझना, बाप बेटियों को बालियां पहनाते हैं। एक बच्ची खड़ी देख रही थी, नाम सकीना था, बच्ची समझ गई अगर कोई बच्ची यतीम हो ना उसके सर पे शफकत का हाथ रखा जाता, कानों में नई बालियां पहनाई जाती हैं। शामे गरीबा आ गई, यतीम बच्ची इंतजार में थी, कोई मेरे सर पे हाथ रखेगा मुझे नई बालियां पहनाएगा। इतने में शिमर आ गया, उसने ऐसा हाथ रखा बीबी का बालों को छुड़ाना मुश्किल हो गया। जब उसने बालियां उतारी बीबी ने आवाज दी, चाचा अब्बा। अला लानतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون। दो जुमले दुआ के कह दूं, मैं जानता हूं 12 बज गए हैं, बहुत ताखीर हो गई। दो दुआ के जुमले, हाथों को बुलंद कीजिएगा, परवरदिगारा वास्ता शाम गरीबा का, जब एक छोटी सी बीबी मक्तल में उतरी आवाजें देने लगी, बाबा मेरे कानों में बड़ा दर्द है, बाबा मुझे नींद नहीं आ रही। बाबा मैंने चचा अब्बास को बहुत बुलाया, बाबा कोई नहीं आ रहा, बाबा मुझे खाक पे नींद नहीं आती, बाबा मुझे बुला लो। एक कटे हुए गले से आवाज आई, इलैया इलैया या बुनैया, मेरी लख्त जिगर मेरे पास आ जाओ। परवरदिगारा इमाम जमाना के जहूर में ताजील फरमा, बहुत से लोगों ने इल्तमास से दुआ की है, सबकी दुआएं मुस्तजाब फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता अपने इज्जत व जलाल का। जब जनाब जैनब ने पूछा ना बेटी सकीना, बाबा का सर तो कटा हुआ था, आपने कैसे पहचाना ये बाबा का सीना है? पुपी अम्मा जब शिमर ने तमाचा मारा, बस भाई नाम उसे पढ़ा जा रहा है, दुआ मांग लीजिएगा, बहुत से लोगों ने इल्तमास से दुआ की है। परवरदिगारा सबकी दुआएं मुस्तजाब फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता हुसैन इब्ने अली के सीने पे सोने वाली बीबी का, किसी की दुआ रद्द ना फरमा। परवरदिगारा आखिरी वास्ता दे रहा हूं, मेरी भी छोटी बेटियां हैं, खुदा किसी माँ बाप को औलाद तमाचे खाती ना दिखाए।
परवरदिगारा एक आखिरी जुमला एक आखिरी वास्ता मुझे माफ़ कर दीजिएगा परवरदिगारा, जब जनाब सकीना का इमाम ज़माना कहते हैं कोई, मुझे लगता है कोई बेहोश हो गया है, जानते हैं इमाम ज़माना कहते हैं ज़ियारत नाहियों में कहते हैं मेरा सलाम उस छोटी बीबी पे जिनके रुखसारों का रंग बदलता रहता था। ये रुखसारों का रंग कैसे बदलता है, कभी तमाचा लगा परवरदिगारा मैंने तमाम कर दिया, माफ कर दें। मैंने पूछा था, कुछ लोगों ने कहा पूरे मसाए पढ़ दें, परवरदिगारा किसी की दुआ को रद्द ना फरमा, बे औलादों को औलाद इनायत फरमा, औलाद वालों की औलाद को नेको सालेह बना, परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा, हज व ज़ियारात की तमन्ना रखने वालों को हज व ज़ियारात नसीब फरमा। परवरदिगारा तमाम मरीजों को शिफाए कामला अजला इनायत फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता जनाब सकीना की अजमतों का हमें ज़िंदगी में बार बार मोहम्मद आले मोहम्मद की ज़ियारात नसीब फरमा, आखिरत में उनकी शफात नसीब फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिहक मोहम्मद व आलिही तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। मातम